ऐसी तो अपन ने बिल्कुल नहीं सोची थी कि रात में ट्रैक्टर से प्याज टारने तो इतनी बड़ी समस्या है जो अपने ट्रैक्टर के सामने जो फिल्टर चौक हो गए कारण से। और अगले पहिया में से इतनी खतरनाक आवाज अल्लाह के चू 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 की। तो सवेर सवेर पहले नंबर तो डारा ट्रैक्टर में डीजल, बाकी बाद में ट्रैक्टर में कूलेंट डारत, फिर अच्छो ठंडो ठंडो पानी मारा ट्रैक्टर में। ते के बाद में अगले पहियों चेक करते हैं अपन उठा कर, जिनमें कछु समस्या नहीं थी। सवेर सवेर फिर लेकर निकल जाए ट्रैक्टर खेत की ओर, और खेत पहुंच के अपन काम चालू कर देते। अपने दिन में काम नहीं हो पाया, पूरी रात में भी चला आते हैं। के बाद में जब प्यार है अपन साइड में लगा रहे थे आगे से टार के, तो कारण से अपने ट्रैक्टर में लग जाती बहुत सारी धूल। कारण से अपना ट्रैक्टर बहुत तेज गर्म हो लगो जो धूरा का जाए। तो अपन मारा था ठंडो ठंडो पानी। और मिलते नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक